आओ इधर आओ इधर आओ। भैया सबका नाम की जामुन नाम खाए सबका नाम लेते गए खाते गए। जामुन अकेले अकेले ये जमुनी है, जामुन नहीं है। जामुन बड़े बड़े होते हैं। रिकॉर्डिंग बना रहे हो भैया? ठीक से काम करना, रिकॉर्डिंग हो रही है। अबे फेस एक रोज न डालना। ये अपने लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं। समझ गए? गैस नहीं लेना अभी देखेंगे, रास्ते में मिलेंगे। तुम तुम्हें देख रहेगा, मजा आती है खाने में। शुगर की रोड भाई, ये और इसकी गुटली दोनों गुटली खा जाते हैं ना। हाँ गुटली रख लो, इसकी गुटली रख ली उसको सुखा दो, उसका पूरा बना दो। रोज बाकी में पानी का पाते हो, शुगर खरीद नहीं है। कौन बताइए? वही बात है। पेट खराब नहीं होएगा। इसमें जामुन के पेड़ में भूत है घर के सामने इसकी डंगाल तो बिल्कुल खुश टाइप की होती है। हम लोग अलग गर्मी से पहुँच पाएंगे। अरे चूल्हे में डर जाता है यार। सारा बाहर है। तो बाहर नहीं होगा, बाहर आर कहीं नहीं होगा। कमाई का समय चल रहा है, तुम बाहर क्या कर रहे हो? कौन? सारी तो ही रहे हो अपना। नहीं हो भी सकता। ससुराल में नहीं हमसे इसलिए बोल गया था जाने को कानपुर यार, पैसे के लिए। तो फिर वो ससुराल नहीं, वो ये कह रहा है हम हमीरपुर हैं, बहन के कपड़े देना है। बंद कर लो रिकॉर्डिंग। आदमी जब काम करेंगे ना तब कर लो। आपको नहीं लगा तो ये सब बंद रहेगा।